For more updates and videos, subscribe to my channel Ben Unique and press the bell icon. हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में लेकर आया हूँ सॉल्यूशन उपाय खांसी के लिए, कॉफ, ड्राई कॉफ और थ्रोट इन्फेक्शन के लिए। इनके लिए 5 ऐसे घरेलू नुस्खे लेकर आया हूँ जो सिंपल है, इजी है और आपके ऊपर 100% वर्क करेंगे। चलो फ्रेंड्स, लेट्स स्टार्ट विद द वीडियो। दोस्तों, अगर आपका गला बसा है और खांसी रुकने का नाम नहीं ले रहा है, इसका फास्ट रेमेडी है आपको 2 काली मिर्च या ब्लैक पेपर को मुंह में रख लेना होगा और इसको स्लोली चूसते रहना होगा। इससे आपको तुरंत राहत मिलेगा। हल्दी पाउडर या टर्मरिक पाउडर को दूध में उबालना होगा। इसको पीने से खांसी और सर दर्द का इलाज होता है। गार्लिक एंड पेपर, लहसुन और काली मिर्च को कूट के पीसना होगा। इस मिक्सचर को गुड़ में या जैगरी में मिक्स करके छोटे छोटे गोली बना के रखना होगा। इनको चबा के चूसने से किसी भी तरीके का जिद्दी खांसी का भी इलाज हो जाएगा। रात में सोने जाने से पहले गरम दूध या गरम पानी या गरम चाय में थोड़ा सा शहद मतलब हनी को मिला के पीने से रात के वक्त आने वाले खांसी कम हो जाते हैं। ड्राई कॉफ या सूखी खांसी के लिए दूध में मुलेठी या लिकराइस को डाल के उबालना होगा। इसमें थोड़ा सा शक्कर और घी को मिक्स करना होगा। इसको पीने से सूखी खांसी का छुटकारा हो जाएगा। थैंक यू दोस्तों, ये वीडियो देखने के लिए। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, वीडियो को शेयर करो और सब्सक्राइब करो। बी हेल्थी, बी नेचुरल एंड ऑलवेज स्माइलिंग। बाय बाय।